हेलो बच्चों। हेलो मैम। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग मैम। आज हम क्रिया करेंगे संगीत के बारे में। किसके बारे में? संगीत के बारे में। आप सब मेरे साथ नाचोगे? हाँ जी। पहले आप प्रोजेक्ट पर चलने वाली वीडियो देखोगे। ओके बच्चे, मैं प्ले करती हूँ, देखो ध्यान से। 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ध्यान से देखो बच्चे, ध्यान से देखो इधर। ध्यान से देखो इसको। आपने वीडियो देखी? हाँ जी मैम। अब हम करेंगे, देखो करो ऐसे, सभी करो। करो करो। हंस रहे थे। वेरी गुड। पूरा ये देखो बच्चे, ध्यान से देखना है। ध्यान से देखो, आपने यहाँ आकर करना है। ओके, करोगे? चलो सभी आओ, इधर आओ। मलकीत सिंह आप आ जाओ, आप आ जाओ। इधर करके देखो, इधर इधर ऐसे करना है आपने, ऐसे। ठीक है, अब मैं चलाऊंगी, आप करके दिखाओगे। करो सभी बच्चे ऐसे। आलू कचौड़ी कहाँ गए थे? ये सो रहे थे, कुमारी रो रहे थे, हंस रहे थे, दोबारा करेंगे बच्चे, देखो ध्यान से, दोबारा करो सभी, ध्यान से। चालू कहाँ गए थे? सो रहे थे, हंस रहे थे। अब कौन आएगा? जशमीन था। जशमीन आप आओ बच्चे, इधर आओ, तुम भी आ जाओ। वेरी गुड, करो ऐसे, सभी करो। चालू बेटा कहाँ गए थे? नाचो। वेरी गुड। जशमीन अब आप करो। आ जाओ, आ जाओ, किसी सीट पे जाओ जी। तुसी आ जाओ, फटाफट करो मत, जल्दी करो, इन्हें सारे करो।
là Mario đấy thế